ये बण आ जंगल पहाड़ घेरार सुंदर दृश्य मनोरम दृश्य ये हूँ आम सिना मनोरम हुए तो ये जो मैंने रोथे से केमती थो ये सब जगह केते भल लगुव कि केते प्रकार असुविधा को भी से सम्मुखीन होते जमती मु देखुची ये जे चारिआडे जंगल आठी सब चाष जमी भी अच्छी जंगल माने ये तो हाथी भी बाहरे आम जो पेपर भी पढ़ू फसल केमती नष्ट करे एमती जंगल मझे सब चाष कर धान परिबा देखुच आमको तो बहुत बढ़िया लगुच देखापी किंतु से लाइफ जो गाँव लोक मैंने जो चाषी मैंने चाष कर किछि समय तांको सब असुविधा सम्मुखीन होगापी पड़ुव ये हूँ मयूरभंजर शिमिलीपाल पहाड़ आ ये हूँ शिमिलीपाल पहाड़र पाददेश जोटा कि माने पहाड़ तल जो गाँव दृश्य ये सब घर गुड़ाक देखुंत के जंगल पाखरे घर गुड़ा माने घर चारिपटे जंगल ये सब चाष कर माने जंगल जो गछ गुड़ा गछ चारिआडे एमती मझे मझे सब चाष जमी अच्छी धान चाष परिवा चाष सब कर ये हूँ शिमिलीपाल पहाड़ एटा दूर दिशुची जमती छोट किंतु जेते पाखक जीव सेते घंच जंगल देखा जाए ये हूँ शिमिलीपाल पहाड़र तल जो गाँ जनबसती अच्छी ये हूँ से गाँव दृश्य केमती चारिपटे देखुं जंगल पहाड़ घेरा ये सब गाँ गुड़ा देखापी तो बहुत बढ़िया लगुच अति सुंदर दृश्य ये ठिया कि समय कैमेरा रे कैप्चर करने मन तो थिले भी जेहेतु हमको 4-5 घंटा कि आहरी अधिक समय अधिक बाट हमको अतिक्रम करवार पुणी रिटर्न भी से समय करवार से संभव हो पारानी जे कैमेरा रे किसी समय ठिया कैप्चर करी एते सुंदर सीनेरी को ये सब धान चाष गुड़ा केते सुंदर देखा जाउची एपटे परिबा भी चाष होची एगुड़ा सबू धान चाष जंगल भितर केमती सबू जमी गुड़े चाष होती देखापी एते सुंदर लगुच किछि समय एमती माने ये सब दृश्य देखले जमती मन हजि जाए जे गोटे अलग जगह को पलि आसचु ये सब परिवा चाष भी एपटे धान चाष आउ किछि जगार परिवा चाष एमती रोड साइड रे भी पूरा माने घंच जंगल ये सब गाँ भीतर रास्ता किंतु चारिपटे ग्रीनरी गछ बड़ बड़ सब गछ 3टा 4टा बेलू तो पूरा संध्या अंधार हो छाई पड़ जाए ये सब जो जंगल भितर जो चाष होची सब बड़ बड़ गछरे मझे मझे सीढ़ी भी लगाई से सीढ़ी रे उठी बोधे गछरे ये गोटे सीढ़ी थिला देखली या आगु भी गोटे देखी सीढ़ी गछ को अच्छी ता उपरे बसिकी चाष जमी को जगंती मंचा बांधिकी।